वीडियो देखने से पहले इस लाल बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और यहाँ पे जो बेल आइकन है इस पर क्लिक कर दें ताकि मैं जो नए वीडियोस बनाऊँ वो आपको जल्द से जल्द मिल सके। और ये बिल्कुल फ्री है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू। हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में आपको Redmi Note 5 Pro का अनबॉक्सिंग और उसका रिव्यू देने वाला हूँ। और जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे पास दो फ़ोन है, तो इसमें से एक फ़ोन मैं मेरे किसी एक सब्सक्राइबर को देने वाला हूँ। तो अगर आपको चाहिए ये फ़ोन तो बस वीडियो को पूरा देखिए। मैं वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ कि कैसे आप ये फ़ोन पा सकते हो। तो ऊपर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशंस है, जैसे कि ब्लैक कलर का है, 4 GB रैम वाला वेरिएंट। और अब इसको अनबॉक्स करते हैं और ऊपर का जो प्लास्टिक है पहले उसको निकाल लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं लिखा Redmi Note 5 Pro और यहाँ पे इसके सील को काट लेते हैं। ओके, तो अब इसको खोलते हैं। और ऊपर जो है फ्रेंड्स, ये शायद सॉफ्ट केस है जो कि अभी एमआई हर फ़ोन में दे रहा है। और ये ब्लैक कलर का फ़ोन इसलिए इसका केस जो है वो भी ब्लैक कलर का है। और एक टीपीयू केस है। और यहाँ पे आप फ़ोन देख सकते हैं, लेकिन फ़ोन को थोड़ा साइड में रखते हैं और अंदर जो है उसको देख लेते हैं। और ये कुछ वारंटी कार्ड्स हैं जो कि कोई पढ़ता नहीं है कभी भी, तो इसको भी साइड में रखते हैं। और यहाँ पे एक चार्जिंग अडेप्टर है जो कि 5 वोल्ट और 2 एम्प का चार्जर है, एक नॉर्मल चार्जर है। और इसके साथ जो केबल है वो एक यूएसबी पोर्ट है, मतलब कि माइक्रो यूएसबी केबल है। और यहाँ पे सिम इंजेक्टर पिन है जो कि काफ़ी छोटा है। तो अब इन सब चीज़ों को साइड में रखते हैं और फ़ोन को देखते हैं। इसका जो सिम का ट्रे है उसको निकाल के देखने से आप देख पाएंगे एक हाइब्रिड सिम सोल्यूशन है, जो कि आप 2 सिम कार्ड या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड इसमें लगा सकते हैं। और ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ कुछ स्पेसिफिकेशन दिए गए हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं Redmi Note 5 Pro लिखा हुआ है। और इसका जो स्क्रीन का रेशियो है वो 18:9 का स्क्रीन है, जो कि बहुत अच्छा दिख रहा है। और यहाँ पे Qualcomm Snapdragon 636 का प्रोसेसर है। पीछे की साइड अगर देखें तो आपको डुअल कैमरा मिलता है और फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है। और यहाँ पे कुछ वारंटी लिखा हुआ है, सॉरी वार्निंग लिखा हुआ है। उसके बाद नीचे के साइड अगर आप देखें तो आपको यहाँ पे 3.5 मिलीमीटर का हेडफोन जैक मिलता है और मेन माइक्रोफोन मिलता है, मेन स्पीकर मिलता है और आपको चार्जिंग पोर्ट मिलता है जो कि माइक्रो यूएसबी चार्जिंग पोर्ट है। और काफ़ी अच्छा भी दिख रहा है क्योंकि इसका लुक ब्लैक में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और गोल्ड उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है जितना कि ब्लैक लग रहा है। ओके, तो इसके बाद अगर आप ऊपर के साइड देख रहे हैं तो ऊपर में आपको आईआर ब्लास्टर मिलता है और सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन माइक मिलता है। और ऊपर और कुछ भी नहीं है, बस यही दोनों चीज़ें मैं आपको क्लियरली दिखा देता हूँ क्योंकि तभी लाइट नहीं आ रहा था सही से। तो आप यहाँ देख सकते हैं। अब इसके ऊपर के प्लास्टिक को निकालते हैं। उसके बाद आप देखेंगे स्क्रीन कितना मतलब अच्छा दिख रहा है और कितना शाइनी दिख रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड, ये 18:9 एस्पेक्ट रेशियो वाला डिस्प्ले है जो कि काफ़ी बड़ा लग रहा है देखने में, लेकिन ये डिस्प्ले काफ़ी अच्छा दिखता है। और चलिए आप इसको पहले ऑन कर लेते हैं। और ये फास्ट बूट है, इसके लिए इसमें थोड़ा टाइम लगने वाला है। यहाँ पे एमआई की ब्रांडिंग आ गई है। ओके, तब ये ऑन होने वाला है और उसके बाद इस फ़ोन को जल्दी से जल्दी सेटअप कर लेंगे। तो यहाँ पे MIUI 9 लिखा हुआ है जो कि अभी MIUI का लेटेस्ट वर्जन है। 9.5 भी निकल गया है, लेकिन Redmi Note 5 Pro में उसका अपग्रेड अभी नहीं दिया गया है। तो इसको जल्दी से सेट कर लेते हैं। यहाँ पे कंट्री तो अपना इंडिया चूज़ कर लेते हैं। ओके, ओके, तो यहाँ पे जीबोर्ड पहले से इंस्टॉल किया हुआ है, तो इसको ऑन कर लेते हैं। यहाँ पे इसको स्किप कर लेते हैं, इसको भी स्किप कर लेते हैं। इसको नो कर देते हैं, गूगल अकाउंट बाद में ऐड करते हैं। उसके बाद यहाँ पे स्क्रीन लॉक उसको भी स्किप कर देते हैं। यहाँ पे डिसएग्री है, उसके बाद ये कंप्लीट हो गया। तो इसमें थोड़ा टाइम लगता है इसको ऑन होने में। ओके, तो ये ऑन हो चुका है फ्रेंड। और जैसे कि आप देख रहे हैं इस पर MIUI का जो खुद का थीम है वो दिया गया है, जो कि बहुत लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। और पर्सनली मुझे भी ये थीम बहुत अच्छा लगता है। तो सेटिंग्स में जाकर आपको अबाउट फ़ोन में दिखाते हैं इसके सेटिंग्स को और इसमें क्या क्या है।
तो अब देख सकते हैं यहाँ पे 4 GB रैम लिखा हुआ है और इंटरनल स्टोरेज जो है 64 में आपको 52 के लगभग मिल जाता है। और एंड्रॉयड वर्जन जो है वो 7.1.1 जो कि नौगट है उस पर चल रहा है, एकदम लेटेस्ट वर्जन है। और कुछ दिन में ओरियो का अपग्रेड भी मिलना है, तो वो भी एमआई ने बता दिया था कि ओरियो का अपग्रेड बहुत जल्दी मिल रहा है, तो उसको भी देखना पड़ेगा। और ये यहाँ पे आप देख सकते हैं 64 GB में आपको 52 GB लगभग मिल जाता है। उसके बाद मैं यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट ऐड करके दिखाता हूँ। और इसका फिंगरप्रिंट जो है काफ़ी ज़्यादा फास्ट है फ्रेंड, और एमआई के सभी फिंगरप्रिंट फास्ट होते हैं लेकिन इसका बहुत ज़्यादा फास्ट है। तो मैं यहाँ पे पहले फिंगरप्रिंट ऐड कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो ये सक्सेसफुल हो गया है। तो यहाँ पे पहले इसको लॉक कर लेते हैं, और जैसे कि आप देख रहे हैं टच करते करते ये अनलॉक हो जाता है, मतलब टच की देरी है और उसके बाद ये अनलॉक हो जाता है, जो कि बहुत फास्ट है। और इस बजट में जो और फ़ोन आता है जैसे कि एमआई सॉरी ये आसूस का जो ये है मैक्स प्रो है, वो उसका फिंगरप्रिंट काफ़ी बुरा है। तो अब इसके कैमरा को देख लेते हैं। और इसका जो डुअल कैमरा है वो बहुत अच्छे फ़ोटोज़ लेता है, वो बहुत लोगों ने मतलब जो एमआई के फ़ोन यूज़ करते हैं वो उनको पता ही है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको कुछ सैम्पल शॉट क्लिक करके दिखा देता हूँ। और जो शटर स्पीड है फ्रेंड काफ़ी फास्ट है, मतलब कि क्लिक करते करते फ़ोटो कैप्चर हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ़ोटो की क्वालिटी। और इसका जो बैटरी लाइफ है फ्रेंड्स, वो उसमें कोई क्वेश्चन नहीं है। बैटरी 4000 mAh की बैटरी है, जो कि काफ़ी देर तक लास्ट करती है, और आपको लगभग 1 या 1.5 दिन तक तो चार्ज मिल ही जाएगा। और अगर आप सोच रहे थे कि 15,000 के बजट में कोई फ़ोन खरीदो, तो आप ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है फ्रेंड, ये आप आराम से खरीद सकते हो। और आप बात करते हैं उस गिव अवे के बारे में, तो अगर आपको चाहिए ये फ़ोन तो आपको इस वीडियो पे एक थम्स अप देना है और इस पर एक यूनिक कमेंट करना है जो कि मुझे पसंद आए, और उसके बाद इसके लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करना है। जो सबसे ज़्यादा लोगों के पास शेयर करेगा फ्रेंड, उसको ये फ़ोन मिलने वाला है। तो उसका एक स्क्रीनशॉट उठा के आप मुझे भेज दीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही है फ्रेंड्स, आपसे बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए बाय।